आदित्य वाजपेयी जी, 104 नंबर इंटरव्यू में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाँ, अभी तक आप 103 इंटरव्यू बहुत सफलतापूर्वक दे चुके हैं। हाँ। महाकाल बाबा की कृपा से इससे कई लोगों को फायदा हुआ होगा, लाभान्वित हुए होंगे। आज सर मैं अभी अपने ट्रबल शूटिंग से संबंधित इंटरव्यू चल रहे हैं। बिल्कुल। तो सर इस कड़ी में मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि कई बार कस्टमर को ये प्रॉब्लम रहती है कि उनका जो आउटडोर यूनिट रहती है वो बहुत ज्यादा भड़बड़ की आवाज करता है। बिल्कुल बिल्कुल। इससे उसको भी परेशानी होती है और उससे ज्यादा तो उसके पड़ोसियों को परेशानी होती है। तो सर इस प्रॉब्लम को आप कैसे हल करेंगे, इसके क्या कारण होते हैं और इसको आप हल कैसे करेंगे? अच्छा, तो ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। हाँ ये कई बार एक्सपीरियंस भी कर चुका हूँ मैं। हाँ तो उसमें से एक आपको बताते हैं। हाँ कस्टमर की ये कंप्लेन थी हाँ कि वो जब अपने एसी को ऑन करते थे हाँ तो उनका आउटडोर यूनिट घड़ आवाज करता था, हाँ ठीक है। नॉइज उत्पन्न करता था। हाँ। इससे वो भी इरिटेट होते थे, हाँ। साथ में पड़ोसी भी इरिटेट होते थे। हाँ। कि ये आपका आउटडोर यूनिट बहुत आवाज कर रहा है। हाँ सही बात, उनके नींद में खलल पड़ती है ना नींद में सर। खलल पड़ती है, हाँ, काम में खलल पड़ती है। हाँ, सही बात है। तो अब कस्टमर इससे इरिटेट होकर हाँ वो परेशान था। हाँ तो हमने कहा हाँ। कि घबराने की कोई बात नहीं है, हाँ ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। हाँ आउटडोर यूनिट ऐसे आवाज करने लगता है कभी कभी। हाँ। इसका कारण ये है हाँ। कि दो कारण हो सकते हैं इसके। कौन कौन से दो कारण हो सकते हैं सर? पहला, हाँ इसमें कोई स्क्रू लगा होगा आउटडोर यूनिट में, हाँ। या फिर आउटडोर यूनिट के अंदर जितने पार्ट्स है हाँ। उन पर सब पे कोई स्क्रू लगा होगा, हाँ। वो गिर गया होगा। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, हाँ, तो एक स्क्रू या गिर दो जाए। कितने भी हो सकते हैं हाँ, वो। वो गिर गए होंगे। तो जो भी पार्ट्स, जैसे मान लो कंप्रेसर, हाँ। कंप्रेसर का कोई स्क्रू गिर गया हाँ। तो कंप्रेसर हिल के आवाज कर रहा हाँ, सही बात, सही है। बात। पाइप कंडेंसर कॉइल का कोई स्क्रू गिर गया हाँ, तो वो हाँ, आवाज कर ढीला रहा हो गया, है, सही बात ढीला है। होकर आवाज कर रहा हाँ है। चलेगा तो आवाज ये चलेगा। पतरे का स्क्रू गिर गया तो पतरा आवाज कर रहा है। हाँ, अरे क्या बात है सर, कोई भी स्क्रू हो सकता अरे है। वाह सर, क्या छोटी सी बात है सर। हाँ। हाँ ठीक है। पहला। दूसरा कारण, हाँ आउटडोर यूनिट के अंदर हाँ। कोई पार्ट है हाँ जो आउटडोर यूनिट के कैबिनेट के साइड वॉल से टकरा रहा है। ओह, कौन सा भी पार्ट दीवार से टकराएगा तो आवाज तो करेगा, तो करेगा। पतला रहता है दीवार भी। सही बात है। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सर। तो हमने कहा टेंशन की कोई बात नहीं, हाँ। अपन देख चेक कर लेते चेक कर हैं। लेते हैं। तो आउटडोर यूनिट के कैबिनेट का, आउटडोर यूनिट के अपर कैबिनेट को हाँ। हमने खोला। हाँ उसके बाद अंदर हमने चेक करने की कोशिश की हाँ। कि इसके अंदर कोई स्क्रू ऐसा तो नहीं है जो गिर चुका है। हाँ, हाँ। किसी पार्ट का स्क्रू या आउटडोर यूनिट हाँ। कैबिनेट का स्क्रू, हाँ। हर स्क्रू हमने जांच की। हाँ ठीक है। तो ऐसा कोई स्क्रू नहीं मिला जो जो गिरा हुआ हो, जिससे आवाज हो रही हो। तो मतलब सभी स्क्रू लगे हुए सभी थे। स्क्रू अपने सही स्थान पर लगे हुए थे। अच्छा अच्छा। हमने सोचा कि दूसरा कारण हो हाँ, सकता है हाँ। कि इसके अंदर कोई पार्ट हो हाँ। जो साइड वॉल से टकरा रहा हो। हाँ। तो जांच करने पर मालूम पड़ा हाँ कि कंप्रेसर का सक्शन पाइप हाँ। कैबिनेट के साइड वॉल से टकरा रहा था। ओह हो। तो वो चलता था, इतना फास्ट चलता था हाँ। कि आवाज कट हाँ हाँ। बराबर बराबर। तो हमने सोचा अगर इस पाइप को साइड में सरका देंगे हाँ हाँ तो पाइप में लीकेज हो जाए, पाइप हाँ, फट जाए, हाँ, टूट जाए। सही बात है। तो हमने सोचा एक काम करते हैं, सक्शन पाइप हाँ और आउटडोर यूनिट हाँ। के साइड वॉल हाँ के बीच हाँ। फोम लगा देते हैं। बहुत बढ़िया सर, बहुत हम बढ़िया। फोम का टुकड़ा लेके आए, फोम का टुकड़ा लेके आए। आउटडोर यूनिट हाँ। के कैबिनेट हाँ। और कैबिनेट के साइड वॉल हाँ। और कंप्रेसर के सेक्शन पाइप हाँ। के बीच फोम लगाकर उसे हाँ। अटैच कर दिया वहाँ। अरे क्या बात है सर, इससे आवाज दब गई। इससे आवाज वो दबा रहा था, तो अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई सर। बिल्कुल बिल्कुल। अरे सर वाह। तो महाकाल बाबा के पास आपने इतने डिफिकल्ट प्रॉब्लम जिससे पड़ोसी भी परेशान हो रहा था और वो एसी का मालिक भी परेशान हो रहा था, आपने केवल सिंपल एक फॉर्म 2-5 रुपए के फॉर्म से उसकी प्रॉब्लम को हाँ। हल कर दिया। तो सर कभी कभी प्रॉब्लम बहुत बड़ी दिखती है, हाँ, जटिल दिखती है। सॉल्यूशन छोटा होता है, पर ये कर देना चाहिए। ठीक है ना। तो एक अच्छा इंजीनियर, अच्छा टेक्नीशियन उसको बहुत जल्दी हल कर देता है। तो सर आपने बहुत इससे संबंधित लोगों को लाभान्वित होंगे। तो सर जय माता दी, जय हिंद, जय भारत। जय माता दी, जय हिंद, जय भारत। अगले इंटरव्यू फिर अगली प्रॉब्लम को शूट करेंगे सर। ठीक है सर। हाँ। ओके सर, जय माता दी। जय माता दी, जय माता दी। जय जय।